जी नाज़रीन, आपको एक अहम ख़बर से आगाह करते हैं लाहौर बाबू साबू सोफिट रोड से। तो यहाँ पर आप सूरत हाल देख सकते हैं जो कि पंजाब में सैलाब की वजह से इस टाइम सूरत हाल बन चुकी है। तो यहाँ पर हमारे चीफ़ एग्ज़ेक्टिव रोज़नामा खुला सच के मौजूद हैं, तो आइए इनसे बात करते हैं। जी अब आप देख रहे हैं कि मतलब लोग अपने अपने घरों से निकल आए हैं, अपने जो भी जानवर मवेशी लेके यहाँ से कूच कर रहे हैं। और हम इस वक्त शोर रोड पे मौजूद हैं और आवाम और रश आपको देख लें। लोगों का ये कहना है कि कभी भी किसी भी वक्त यहाँ पे पानी आ सकता है, तो इसलिए लोग अपने जानवर लेकर यहाँ से निकलने पर मजबूर हो चुके हैं।